एक शेड देखेगा कि हर पल, हर गड़ी, हर वक्त मेरे संग तू है मेरे बोलने का सलीका, मेरे हसने का तरीका, मेरे जिंदगी जीने का धंग तू है और तेरे बिना तो मेरा नाम भी अधूरा सा लगता है तेरे बिना तो मेरा नाम भी अधूरा सा लगता है अगर लेखक हूँ मैं तो इस लेखक का रंग तु है एक शेड देखेगा कि महफिलों में बदनाम हुआ हूँ उसका नाम लेकर जिसने छोड़ा है मुझे इश्क का दाम लेकर महफिल में बदनाम हुआ हूँ उसका नाम लेकर जिसने छोड़ा है मुझे इश्क का दाम लेकर और इतना मतलबी कोई कैसे हो सकता है मुर्शद। चल अपना काम कर कह दिया जिसने अपना काम लेकर। अगला शेर देखेगा कि नतीजे मेरी महबबत के कुछ खास तो आए नहीं प्यार से कुछ अक्षर कहते मैंने तुझे रास तो आए नहीं और तू कहती है तेरे जिस्म से आती खुश्बू मेरे हित्र की है मैं कहता हूँ मेरे रकीब ने चुराया होगा शायद क्योंकि हम प एक शेर देखेगा कि कभी फुरसत मिले तो एक बास सोचना जब आखों में आसू आए तो उन्हें पोचते हुए मेरे हां सोचना जब अंधेरा सताय तनहाई से डर लगे तो मेरी बाहों में बीती हर रास सोचना और आखरी मुलाकात में तो अपने ही गुरूर में थी तु आखरी मुलाकात में तो अपने ही गुरूर में थी तुम सोचना ही है तो वो पहली मुलाकात सोचना चुक्रिया एक नजम से शुरुआत करूँगा अब कि तेरे गुनाहों की सजा क्या दूँ मैं मुर्दे को कजा क्या दूँ तुने छोड़ा है किस बात पर मुझे लोग पूछ रहे हैं मैं वजा क्या दूँ तुझे बेवफा कहना भी तो आसान नहीं है, दर्द कैसे दिखाऊं जमाने को जिस्म पर भी तो कोई निशान नहीं है फ़ाब इतने थे आँखों में सब तोड़ दिये, पिंजरे से निकाले पंची और पर काट कर छोड़ दिये देख एक दिन तो आएगी तू पच्टाएगी तू ये वादा करता हूँ, महबबत ही इतनी की थी तुस्से इसलिए नफरत भी बेहत जादा करता हूँ अब सब कुछ ठीक है मगर तेरा वापस आना फिजूल है, तू महबबत थी मेरी इसलिए तेरा हर गंबी को बूल है जर्रा जर्रा तेरी बेवफाई के किस्से गा रहा है, तेरा आशिक अपनी रातों की कहानिया सुना रहा है, बता रहा है किस तरह तूने उसकी बाहों में भी वाइवादे किये हैं, जिंदगी साथ बिताने के इरादे किये हैं तुस्से नफरत करने वालों में से भी चुनिंदा हूं है ये चठी लिखकर पहुचाने वाला परिंदा हूं है और तू खुश है तो खुश रहे बस इतना समझ लेना तेरे बगैर भी ठीक हूं, खुश हूं और जिंदा हूं झालों में से भी चुश हूं